चीनी हुकूमत ने जून में वादी गलवान में हिंदुस्तानी फौजियों के साथ तस्वीर की मंसूबा बंदी की थी जिसके नतीजे में 20 हिंदुस्तानी फौजी हलाक हुए थे और गैर यकी तौर पर चीनी हलाकतें भी हुई थी एक अमरीकी कमीशन ने कांग्रेस को एक नई रिपोर्ट में यह नतीजा अजस किया है अमेरिका चीन इकतदी और सिक्योरिटी जायजा कमीशन ने एकम दिसंबर को पेश की जाने वाली रिपोर्ट में लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल एल के करीब आठ माह तवैल हिंदुस्तान और चीन के तातिल को कई दहाइयों में इंतहाई सरहदी बहरान के तौर पर बयान किया है इस रिपोर्ट में कहा गया है कि कुछ शाहिद के मुताबिक चीनी हुकूमत ने वाक़े के मनसूबा बंदी की थी जिसमें मुमकिन तौर पर हलाकते केम्कान भी शामिल थे मिसाल के तौर पर इस तस्दम से कई हफ्तों पहले वजीर दफा वी फेंगी ने बीजिंग को इसकाम को फरोग देने के लिए लड़ाई का इस्तेमाल करने की तरगीब देते हुए एक बयान दिया था रिपोर्ट में मजद कहा गया है कि मसनू स्यारह की तस्वीर में हलाकत खेज तस्दम से एक हफ्ता के वादी गलवान में चीन के बड़े सरगर्मियां देखी गईं जिनमें मुमकिन तौर पर एक हज़ार से ज्यादा पी एल ए फौजी शामिल थे